नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल बाबाजी में। दोस्तों, आपको बता दें कि एमआई ने दुनिया का पहला 5G स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है और कहा जा रहा है कि 5G 4G के मुकाबले 20 गुना ज़्यादा तेज़ चलेगा। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के बारे में कब और कहां बताया गया और इस स्मार्टफोन की क्या है खासियत, तो चलिए आइए आज के इस वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों, आपको जानकर खुशी होगी कि दुनिया का पहला 5G स्मार्टफोन एमआई ने MWC इवेंट में शो किया है। और गाइस, आपको बता दें कि MWC का फुल फॉर्म है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस, मतलब कि मोबाइल कंपनियों के लिए ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे बड़ी से बड़ी मोबाइल कंपनियां अपने अपकमिंग मोबाइल फ़ोन्स के बारे में बताती हैं। तो गाइस, एमआई का यह स्मार्टफोन बार्सिलोना में दिखाया गया है और इस फ़ोन की खास बात यह है कि इसमें आपको एक बड़ा डिस्प्ले, बड़ी बैटरी और बहुत से फीचर्स दिए गए हैं। इस फ़ोन का नाम एमआई मिक्स 3 5G है और यह हाल ही में लॉन्च हुए एमआई मिक्स 3 का एक अपग्रेड वर्जन है। तो दोस्तों, आपको एमआई मिक्स 3 5G की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बता देता हूँ। डिस्प्ले गाइस 6.4 इंच फुल HD प्लस OLED डिस्प्ले के साथ दिया गया है और डुअल सिम है और सिम का साइज़ जो है नैनो है। और प्रोसेसर इसका है 2.84 गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा प्रोसेसर है गाइस। कैमरा है 12+12 मेगापिक्सल डुअल रियल कैमरा है और 24+2 मेगापिक्सल डुअल सेल्फी कैमरा है। और रैम है 8 GB और रोम है 128 GB। और बैटरी है गाइस 3800 mAh जो कि नॉन रिमूवेबल है। इस फ़ोन में फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक भी दिया गया है। और गाइस, इस स्मार्टफोन की कीमत लगभग 40,000 रुपये के आसपास हो सकती है। और यह भी आपको बता दें कि यह फ़ोन भारत में कब लॉन्च होगा, फिलहाल इस पर एमआई ने कुछ नहीं कहा है। तो गाइस, यह थी मेरी आज की वीडियो की पूरी जानकारी। प्लीज़ कमेंट्स करके हमें बताएं कि मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और इस तरीके की जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल टेक्निकल बाबाजी को और बेल आइकन हिट करना ना भूलें। तब तक के लिए गाइस, जय हिंद, जय भारत, नेवर गिव अप।